नमस्कार, स्वागत है आपका। मेरा नाम है विपिन बेबाक, मेरे साथ पत्रकार शादाब रिजवी। धन्यवाद विभाग जी। शादाब रिजवी, कल होमगार्ड की भर्ती परीक्षा थी जी। उत्तर प्रदेश के अंदर। भारतीय जो होने वाले जो लोग थे उनकी संख्या थी लगभग 3-4 हज़ार, लेकिन कई लाखों की संख्या में लोग पहुँचे हैं और प्रधानमंत्री फुटबॉल खेल रहे हैं। देखिए, जो होमगार्ड की परीक्षा थी 2 दिन पहले, तो होमगार्ड की परीक्षा हमारे देश के अंदर हुई और उसका इतना प्रचार हुआ है कि कभी भी होमगार्ड की परीक्षा का इतना प्रचार अभी तक हमारे देश में, देश आज़ाद होने के बाद से लेकर अब तक नहीं हुआ। ये जो परीक्षा थी, पहली बात तो इसके जो पेपर थे, एग्ज़ाम हुए हैं, वो ऐसे हुए हैं जैसे किसी IAS ऑफिसर की और IPS ऑफिसर की परीक्षा होती है। दूसरी बात, हमारे देश को होमगार्ड की परीक्षा करा करके, होमगार्ड दे करके हमारे देश की सरकार क्या दिखाना चाहती है? क्या बहुत बड़ा काम कर दिया? पिछली जो सरकारें हैं उनमें होमगार्ड की तो यूं ही भर्तियां हो जाया करती थी, किसी को कानो कान खबर भी नहीं होती थी, होमगार्ड नियुक्त हो जाते थे। होमगार्ड की भर्ती की कोई प्रक्रिया नहीं थी, होमगार्ड की भर्ती की कोई इतना बड़ा कहीं से कहीं तक भी शोर शराबा नहीं होता था। अब आप देखिए, जहां पर भर्ती होनी चाहिए इंस्पेक्टर की, जहां पर भर्ती होनी चाहिए दरोगा की, जहां पर भर्ती होनी चाहिए कांस्टेबल की, जहां पर भर्ती होनी चाहिए हेड कांस्टेबल की, तो इस तरीके की भर्ती अब होमगार्ड की हो रही है। आप खुद समझ सकते हैं और देश की जनता समझ सकती है कि हमारा देश आगे जा रहा है या फिर पीछे की तरफ धकेला जा रहा है। जहां पर परीक्षाएं होनी चाहिए थी उप निरीक्षक पद की, आज वहां पर होमगार्ड की परीक्षाएं हो रही हैं। जितनी उप निरीक्षक पद की भर्तियां होती थी, दरोगा पद की भर्तियां होती थी, जिसमें इतनी भीड़ हुआ करती थी, आज उतनी भीड़ होमगार्ड की परीक्षाओं में हो रही है। तो देश बिल्कुल पीछे की तरफ धकेला जा रहा है और हमारे देश के प्रधानमंत्री अपने मज़े में मस्त हैं। और मस्त क्यों हैं? क्योंकि हमारे देश के अंदर अंधभक्तियों की संख्या इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि उनको होमगार्ड की परीक्षा देख करके भी ये लग रहा है कि अरे देखिए मोदी जी ने क्या कर दिया, चारों तरफ परीक्षाएं हो रही है, होमगार्ड की भर्ती हो रही है। अरे भाई, आप होमगार्ड बनने से पहले ये तो देखिए कि आपकी जगह पहले दरोगा बनते थे, आपकी जगह पहले इंस्पेक्टर बनते थे, आपकी जगह पहले हेड कांस्टेबल बनते थे, आपकी जगह पहले कांस्टेबल बनते थे। अब होमगार्ड बन रहे हैं। और साथ ही अंधभक्तों का क्या हाल है? एक बिहार की लड़की नई नई विधायक बनी है, उसकी माता का देखिए आप क्या कहना है। कह रही है कि जब मेरे पेट के अंदर, मेरे गर्भ में ये मेरी बच्ची मैथिली थी तो पेट से मेरे मोदी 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 की आवाज़ आया करती थी। बताइए आप, अंधभक्ति का पूरा शिखर पार कर दिया उन्होंने। गर्भ से अभी तक कोई सी साइंस, कोई से ऐसे चिकित्सक वो इस बात की खोज नहीं कर पाए कि गर्भ के कोई अंदर कोई बच्चा बोलता हो, और गर्भ के अंदर बच्चा भी क्या बोल रहा है? मोदी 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 बोल रहा है। तो अब इस देश का क्या हो सकता है? जब गर्भ के अंदर पलने वाले बच्चे भी मोदी को पुकार रहे हों, तो गर्भ के बाहर खेलने वाले बेरोजगार बच्चे क्यों ना मोदी मोदी चिल्लाएंगे? गर्भ के बाहर जो बेरोजगार बच्चे सड़कों पर घूम रहे हैं वो क्यों नहीं मोदी मोदी चिल्लाएंगे? आप मोदी जी की जितनी भी मीटिंग है, जितने भी उनकी चुनावी सभाएं हैं, वहां पर जाकर के देखिए, कोई आदमी पोस्टर लेकर के रोता हुआ नजर आ जाता है। वो इन अंधभक्तों के ही तो बीच में, कि प्राणी में के तो लोग हैं कि रोते हुए पोस्टर लेकर के नजर आते हैं। कुछ अंधभक्त ऐसे हैं कि वो मोदी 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 जैसे जाप होता है, 1008 मालाओं का कोई जाप कर रहा है रुद्राक्ष के ऊपर, इस तरीके से मोदी मोदी का जाप चल रहा है। तो जब इस तरीके की अंधभक्ति वाले लोग जाप कर रहे हैं, जब उनके गर्भ के अंदर उनका बच्चा भी, जो अभी बना भी नहीं है, जो भ्रूण है, वो भ्रूण मोदी मोदी चिल्ला रहा है, तो आप समझ जाइए कि इस देश को अब होमगार्ड की नौकरियों की ही जरूरत है। इस देश को दरोगा की जरूरत नहीं है, इस देश को इंस्पेक्टर की जरूरत नहीं है, इस देश को IPS ऑफिसर की जरूरत नहीं है, इस देश को IAS ऑफिसर की जरूरत नहीं है, इस देश को बड़े पदों के अंदर बैठे हुए CMO CHC प्रभारी डॉक्टर्स की जरूरत नहीं है। इस देश को अंधभक्तों की जरूरत है, क्योंकि अब देश के लोगों को बाहर बेरोजगारी जो के लिए लोग बाग सड़कों पर उतरे हुए हैं, बेरोजगारी की समस्या जो लोग उठा रहे हैं, पेपर लीक की समस्या के लिए त्राहिमाम मचा हुआ है, लोग बाग नौकरी पाने के लिए चारों तरफ भटक रहे हैं, डंडे खा रहे हैं, लाठियां खा रहे हैं। अब उनकी आवाज किसी को नहीं सुनाई दे रही है। अब आवाज सुनाई दे रही है मैथिली की मां के पेट के अंदर अभी अनबने बच्चे के मुंह से मोदी मोदी कहने की आवाज लोगों को सुनाई दे रही है। तो अब देश कहां जाएगा, जनता खुद अंदाजा लगा सकती है। देश तो कहीं जाओ, लेकिन मोदी जी तो आप फुटबॉल खेल रहे हैं बढ़िया तरीके से। अब एक और बात है, शादाब रिजवी 75 साल की उम्र में मोदी जी फुटबॉल खेल रहे हैं। अगर पैर वैर स्लिप होगा, हड्डी वड्डी टूट गई, तो बुढ़ापे में तो कहते हैं कि हड्डी भी बड़ी मुश्किल से जुड़ती है। देखिए, जिस तरीके से मोदी जी कहते हैं कि भाई मेरा जो खान पान है वो बहुत तगड़ा है, भाई
1.5 लाख रुपए किलो की मशरूम को कोई आदमी खाता हो, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, मोदी जी ने खुद बताया था। और दूसरी बात, काजू की रोटी कोई व्यक्ति खाता हो, ये भी मैं नहीं कह रहा हूँ, खुद मोदी जी ने बताया था। और महीने के अंदर 30 दिन होते हैं, जिनमें से 25 दिन मखाने का सेवन कोई व्यक्ति करता हो, तो भाई उसके अंदर कैल्शियम की मात्रा तो बहुत अच्छी होगी, हड्डियाँ तो उनकी मजबूत होगी। मशरूम 1.5 लाख रुपए की खाने वाले व्यक्ति की हड्डियाँ तो मजबूत होगी, उनकी स्किन पे ग्लो तो आएगा ही आएगा। और जो व्यक्ति चारों तरफ जब जाता है तो कम से कम अगर किसी शोक सभा में भी जाता है, अगर एक दिन में 8 पहर हैं तो 8 जोड़ी कपड़े बदलने का काम करता है। और जिस व्यक्ति के पीने के पानी को भी विदेशों से लाया जाता है, तो ऐसे व्यक्ति को मैं आप तो नहीं, चेहरे की चमक की बात कर रहे हैं, शादाब रिजवी, बिगर मेकअप का एक फोटो वायरल हो रहा है। वो जो बगैर मेकअप का एक फोटो वायरल हो रहा है, वो इसलिए वायरल हो रहा है क्योंकि आप चाहे जितना महंगा खा पी कर, चाहे जितने साजो सामान से इस्तेमाल करके अपनी चमक बरकरार रख सकते हैं, लेकिन इस देश के तमाम गरीबों की बद्दुआएं भी तो हैं। उन लोगों की भी तो बद्दुआएं हैं जो कोरोना काल में मारे गए, उन लोगों की बद्दुआएं भी तो हैं जो डिमोनेटाइजेशन में अपने बच्चों की शादी कराने के लिए पैसा निकालने की लाइन में लगे थे और वहीं हार्ट अटैक से मर गए। उन लोगों की बद्दुआएं भी तो हैं जो लोग आस्था की डुबकी लगाने के लिए प्रयागराज जा रहे थे, इलाहाबाद जा रहे थे, कुंभ में, त्रिवेणी घाट पर, लेकिन आजकल उनका कुछ पता नहीं, आज तक भी उनका कुछ अता पता नहीं है। उन लोगों की भी तो बद्दुआएं हैं उस चेहरे के ऊपर। जो लोग हवाई चप्पल के अंदर हवाई जहाज में बैठने का सपना लेकर के आए थे और उस देश से वो ऐसे ही चले गए, उनकी हवाई चप्पलों को जेसीबी मशीन से भर करके कूड़ेदान में भरा गया क्योंकि उनकी लाशें नहीं मिल पाई। उन लोगों की भी तो बद्दुआएं होंगी जो ट्रेन के हादसों में मारे गए। उन लोगों की भी तो बद्दुआएं होंगी जो बेरोजगारी का दंश झेल रहे हैं। उन लोगों की भी तो बद्दुआएं होंगी जो एम्स हॉस्पिटल में ओवरब्रिज के नीचे खाना बनाकर 2 ईंट रख करके अपने बच्चे का, अपने परिजनों का इलाज कराने के इंतजार में वहां पर दम तोड़ रहे हैं। तो इन लोगों की तमाम बद्दुआओं के सामने मेकअप नहीं टिकते, इन लोगों की बद्दुआओं के सामने 1.5 लाख रुपए किलो की मशरूम नहीं टिकती, काजू की रोटी नहीं टिकती, 25 दिन खाए हुए मखाने नहीं टिकते। आप समझ जाइए कि इस देश के अंदर गरीब की जब आह लगती है तो बड़े बड़े जो धुरंधर होते हैं वो भी नष्ट हो जाते हैं। तो ये थे हमारे साथ शादाब रिजवी की बातें। आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से अपनी राय जरूर रखें। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद विभाग।